नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक्निकल राम जी और मेरा नाम है आकाश। जी हाँ दोस्तों, और आज के वीडियो में जैसा कि आप टाइटल से समझ गए होंगे कि Realme 3 Pro में जो दोस्तों अपडेट आ चुका है। जी हाँ, तो अपडेट तो दोस्तों आया बहुत ही अच्छा। लाइक ये अपडेट मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैं इसलिए बोल रहा हूँ अपडेट अच्छा लगा क्योंकि आपको पता है, अगर आपने अपना Realme 3 Pro को अपडेट किया है Android 10 में, तो आपको पता है जो PUBG का आप गेम खेलते हैं ना, तो आप दोस्तों के संग जब आप बात करते हैं तो आपका गेम का साउंड बिल्कुल ही दब जाता है। और नंबर 1 पे देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है कि इन्होंने गेम का जो साउंड है ना, उसको बहुत ही ज़्यादा इन्होंने ऑडियो को इम्प्रूव किया है। इसका मतलब वही चीज़ पे इन्होंने काम किया है और बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये बात कि भाई ऑब्वियसली यार जो Realme को कुछ मिलता है कि मतलब कंप्लेन आता है भाई, तो ऑब्वियसली वो लोग फिक्स कर देते हैं अपडेट कर देते हैं। ये मुझे देख के काफ़ी अच्छा लगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। टेक्निकल राम जी को सब्सक्राइब करें और इस घंटे को दबाएं हमारे लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों अपडेट का जो साइज़ की बात कर ली जाए तो दोस्तों वो ज़्यादा बड़ा है नहीं, 650 MB का आपको लगभग आपको मिल जाता है। और अपडेट तो मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया हूँ, लेकिन उस अपडेट को करने से पहले मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि PUBG का जो साउंड है हमारा फ़ोन में अगर गेम खेलते हैं तो कैसा आता है। ये हमारे साथ नहीं बल्कि सभी के साथ यही प्रॉब्लम हो रहा है, क्योंकि Android 10 होने के बाद पता नहीं क्या हो गया है, लेकिन जब भी टीममेट से बात करके अगर आप PUBG में खेलोगे ना, तो फिर आपको जो है बहुत साउंड जो है इन गेम साउंड आपका दब जाएगा और आपके दोस्तों का आवाज़ बिल्कुल सही आएगा। तो यहाँ पर जो है मैं कोई बहुत अच्छा वाला गेम प्ले मैं नहीं दे रहा हूँ, तो प्लीज़ ऐसा मत कमेंट करिए यहाँ बैठ के क्या खेल रहे हैं। बस मैं आपको सिर्फ साउंड सुना रहा हूँ, तो सिर्फ आप साउंड सुनना, ओके, और देखना कि साउंड कैसा आ रहा है। जब मैं दो टीममेट से माइक ऊपर लाइक वर्ल्ड चैट और नीचे वाला वो माइक दोनों को मैं ऑन करके जब मैं खेल रहा हूँ तब, ठीक है, वो आप ध्यान से सुनिए। बहुत ही दबा दबा सा साउंड आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं किस तरह का साउंड आ रहा है। साउंड बिल्कुल ही दब, जैसे मानो कि एकदम दब इन गेम साउंड जो है आता ही नहीं है, बहुत बहुत कम आता है और एकदम पतली, मतलब बहुत ही ख़राब और धुंधला जैसा आवाज़ हो जाता है, जो बिल्कुल ही बेकार और एकदम ख़राब लगता है खेलते वक्त बिना ईयरफोन के। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं दोस्तों कि साउंड जो है बहुत ज़्यादा ही इन गेम ख़राब है। इसीलिए यही प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए जो है हमारे Realme 3 Pro में जो एक Realme कंपनी ने अपडेट दिया है 650 MB का है। बहुत ही अच्छा है, मैंने तो डाउनलोड कर लिया है, बस अभी अपडेट कर दे रहा हूँ और अपडेट होने में भी ज़्यादा टाइम ही लगेगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, हर बार ऐसा नहीं होता है ना कि आपके पास ईयरफोन हो या हेडफोन हो, ऐसे इमरजेंसी में कहीं आपको खेलना हो और साउंड ही आपका इस तरह से आए और आप अपने दोस्तों से बात ही ना कर पाएँ, एक बात भी करेंगे लेकिन इन गेम साउंड नहीं आएगा, तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा ना। जैसे खेलते खेलते आपको कहीं नॉक हो गया, मर गए, आपको तो समझेंगे कि आप नूब है, लाइक समझ रहे हैं ना प्रॉब्लम। तो इसी तरह का प्रॉब्लम होता है। यही प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए जो है बहुत ही बढ़िया अपडेट दिया है और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स को फिक्स किया, बट मैं तो बोलता हूँ मेजर प्रॉब्लम तो यही था जिसके लिए ये अपडेट को दिया है। और मार्च का भी आपका वो सिक्योरिटी पैच अपडेट था, तो वो भी खैर वो तो हर महीना आता ही है Realme का अपडेट। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी अपडेट कर लिया है। जी हाँ, अभी के अभी जस्ट किया है और अभी मैं फिर से आपको जो यहाँ पर ये चीज़ आप पॉज करके पढ़ सकते हैं अगर आपको अपडेट नहीं आया है कि क्या क्या और भी फीचर्स है। लेकिन नंबर 1 पे देख सकते हैं कि ऑप्टिमाइज द इफेक्ट ऑफ गेम ऑडियो, यानी कि PUBG का जो गेम है उसके जो अंदर का साउंड है उसको काफ़ी ज़्यादा इन्होंने ऑप्टिमाइज़ किया है। और जी हाँ, मैं तो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हूँ, क्योंकि अभी जो है अभी आपको मैं गेम प्ले दिखाऊँगा ना, यहाँ पर फिर से आप देखिएगा साउंड बहुत ही इम्प्रूव लग रहा है, आपको क्लियर फुटस्टेप आएगा। मैंने दोनों माइक को ऑन किया है, पिछला बार ऑन किया था साउंड देख रहे थे आप, इन गेम बहुत ही बेकार था, लेकिन इस बार तो देखिएगा आप इन गेम साउंड जो है ना आपको एकदम परफेक्ट आएगा और जो एक फुटस्टेप जो है दौड़ने का सब कुछ एकदम सब कुछ भी सही आएगा। और अब जो है हम लोग बिना ईयरफोन या हेडफोन के भी PUBG आराम से Realme 3 Pro में खेल सकते हैं, जो आफ्टर Android 10 अपडेट के बाद नहीं खेल सकते थे, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया था। और मेरे पुराने वीडियोस में कमेंट भी बहुत आ रहे थे कि भाई साहब ये प्रॉब्लम है, इसको कैसे फिक्स करें। तो मैंने भी बोला कि भाई मैं कैसे फिक्स कर सकता हूँ, और ये PUBG ही फिक्स कर सकता है अगर, या फिर Realme कंपनी फिक्स कर सकता है। तो जी हाँ, अपडेट के बाद इन्होंने फिक्स कर दिया है। ये आप ध्यान से सुनिए और आप बताइए आपको पहले से चेंज लग रहा है या नहीं। मुझे तो बहुत चेंज लग रहा है।
तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने आपको दिखाया, और अगर आप साउंड सुने ध्यान से, अगर आप ईयरफोन में इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप समझ पाएंगे मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ। तो जी हाँ दोस्तों, आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आता है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा। दोस्तों चैनल पर पहली बार आते हैं तो सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाएगा, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जितने भी Realme 3 Pro यूज़र है या फिर जितने भी Realme यूज़र है उनको ये वीडियो बहुत ही काम का होगा। दोस्तों आप घर पे रहिए, सेफ रहिए, कोरोना वायरस से बिल्कुल बच के सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करिए। मिलता हूँ दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय बाय एंड लव यू ऑल।